Use this sound effects to level up your editing. अगर आपको ये वाले SFX डाउनलोड करने हैं तो आपको इसके लिए RTC कॉपीराइट फ्री म्यूजिक आपको ये सर्च करना है यूट्यूब पे। जैसे ही आप यूट्यूब पे ये सर्च करोगे तो क्या होगा कि आपके सामने ये वाला चैनल निकल के आएगा। एक ये वाला चैनल आपको क्लिक करना है इस पर और इसके वीडियोस पे जाना है और पॉपुलर पे जैसे ही आप जाओगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि 40 फ्री साउंड SFX आपको मिल रहे हैं। यहाँ पे 40 और यहाँ 200 कार्टून के मिल रहे हैं, 100 इसके अलग अलग मिल रहे हैं। यानी इसमें काफ़ी सारे SFX दिए गए हैं और डाउनलोड कर लेनी और अपने एडिटिंग स्किल्स में यूज़ करना है जिससे कि आपकी वीडियो और परफेक्ट हो जाए।